अगर आप इंडिया में रहते हो तो आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि इंडिया में क्वालिटी स्टैंडर्ड्स कितने कम होते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में कफ सिरप के सैंपल्स लिए गए और 100 से भी ज़्यादा सैंपल्स फेल हो गए टू मीट द क्वालिटी टेस्ट। ये खुलासा किया CDSCO ने, यानी सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने। उन्होंने इन सैंपल्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स बताई, जैसे कि माइक्रोबियल ग्रोथ, पीएच एंड वॉल्यूम। इन टोटल 7087 बैचेस को टेस्ट किया गया था और उनमें से 353 बैचेस को NSQ कहा गया। NSQ मतलब नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी। रिपोर्ट ने यह भी कहा कि इन सैंपल्स में कुछ ऐसे टॉक्सिन्स भी थे जो उन कफ सिरप्स में पाए गए थे, जिनकी वजह से कई बच्चों की डेथ हुई थी इन कंट्रीज लाइक गाम्बिया, उज्बेकिस्तान एंड कैमरून। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि अगर कल को आपको खांसी जुकाम हुआ और आपने कफ सिरप ली तो हो सकता है कि ये आपकी बीमारी परमानेंटली ठीक कर दे। तो अगर जान प्यारी है तो सोच समझ के कफ सिरप लेना, और बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के तो कुछ मत लेना।